दोस्तों ये बिल्लू कीचड़ में मस्ती से खेलता है। तभी उसके पापा बिल्ला देख लेता है और बहुत गुस्से से चिल्लाता है। फिर बिल्ला बिल्लू को उठाकर घर में ले जाता है। अब बिल्लू को नीचे बैठ दिया। फिर बिल्ला नल की ठीक करता है। तभी बिल्लू उल्टी कर देता है। उसका पापा बिल्ला फिर जोर से चिल्लाया। फिर बिल्लू को उठाया। तभी बिल्लू लैट्रिन कर देता है और बिल्ला को बहुत घिन लगता है। अब बिल्ला बिल्लू को अच्छे से नहलाया। फिर कमरे में ले गया और तौलिया में लपेट कर बैठा दिया। फिर बिल्ला घर में पड़ी उल्टी साफ किया। पर फिर बिल्लू ने कमरे में खूब सारा उल्टी करके पूरे कमरे को गंदा कर दिया। ये देख बिल्ला उस पर गुस्से से चिल्लाता रहा। दोस्तों क्या बिल्लू बीमार है तो कमेंट में बताओ और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।